मुंबई के एक होटल में ऐलान हुआ, जो आदमी मगरमच्छ से भरे तालाब को पार कर लेगा उसे 5 करोड़ मिलेंगे और जिसे रास्ते में मगरमच्छ खा लेगा उसके परिवार को 2 करोड़ मिलेंगे। सारे डर गए। तभी एक आदमी ने छलांग लगा दी। मगरमच्छ पीछे पड़े। आदमी बिजली की स्पीड से भागा और फाइनली तालाब पार कर गया। 5 करोड़ का विजेता बन गया। लोग तालियां बजा रहे थे, लेकिन वो चिल्लाया, पहले बताओ मुझे धक्का किसने दिया था। तभी उसकी वाइफ बोली, मैंने दिया था, क्योंकि या तो तुम करोड़पति बन जाते या मैं। इसीलिए कहते हैं हर कामयाब आदमी के पीछे एक औरत का हाथ होता है।